गाइस फ्री फायर की एक ऐसी गन जो गन गुलाल को एक ही एमओ में तोड़ देती है। यस गाइस बिल्कुल सही सुना आपने। फ्री फायर के अंदर एक ऐसी गन भी मौजूद है जो गन गुलाल को एक ही गोली में तोड़ देती है। तो कौन सी वो ऐसी मिस्टीरियस गन? उस गन के बारे में जानने से पहले कमेंट करके बताओ फ्री फायर की किस गन की आवाज है। और हाँ, जितने भी बंदे सच बोलेंगे उन सभी को एक रिडीम कोड देने वाला हूँ। यस गाइस, मैं बाकी यूट्यूबर्स की तरह झूठ बिल्कुल भी नहीं बोलता। और गाइस ये देखो यार, 99% बंदे मुझे सब्सक्राइब ही नहीं करते। गाइस बहुत ही ज्यादा मेहनत से वीडियो बनाता हूँ आपके लिए, लेकिन फिर भी आप सपोर्ट नहीं करते हो। तो प्लीज यार मेरी आपसे एक ही छोटी सी रिक्वेस्ट, एक लाइक और एक सब्सक्राइब जरूर से कर देना, क्योंकि आपके एक लाइक और एक सब्सक्राइब से मुझे बहुत ही ज्यादा मोटिवेशन पावर मिलता है। तो गाइस वो गन है CG-15, जिसको फुली चार्ज करके एक ही गोली में गुलाल टूट